अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज हम टू वे स्विच के बारे में बात करेंगे जो ज़्यादातर सीढ़ियों में इस्तेमाल होता है। इससे हम बल्ब को दोनों तरफ से कंट्रोल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। दोस्तों, ये एक टू वे स्विच है। इसके 3 पॉइंट होते हैं। ये टू वे स्विच की बैक साइड है। जो दरमियान वाला पॉइंट होता है वो कॉमन होता है और जो दूसरे 2 होते हैं वो दोनों स्विच को आपस में क्रॉस डालने के लिए होते हैं। दोस्तों, कनेक्शन स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले जो मेन न्यूट्रल होती है ब्लैक कलर की, वो डायरेक्ट बल्ब को दे देंगे। इसके बाद जो मेन फेस है वो टू वे स्विच के कॉमन पॉइंट को दे देंगे। जो दूसरे 2 पॉइंट बचे हैं उन दोनों को आपस में क्रॉस करेंगे। इसके बाद जो दूसरे स्विच का कॉमन पॉइंट है उससे बल्ब को फेस देंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे टू वे स्विच के और बल्ब के कनेक्शन कंप्लीट हो गए हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।